निराला की कविताओं की जब भी हम बात करते हैं, एक विप्लव सा छा जाता है, अंदर की पीड़ा बाहर आ जाती है, दुख बाहर आ जाता है। कविता की अपनी शर्तों पर एक राजनीतिक कविता है। बादल दुख दग्ध पृथ्वी का निर्माण है, पर उस पृथ्वी की शीतल उर्वर करने के लिए वो आता है। रथ के पूरे घर घर नाद के साथ धनी संतरस सो उठते हैं। वह निर्धनों को शोभा है। पृथ्वी के सोए हुए अंकुए ने जीवन की आशा विप्लव वीर बादल को देख नहीं ताक रहे, और छोटे पौधे हंसते हैं। छोटे पौधे लघु भार शिष्य अपार, हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते तुझे बुलाते। विप्लव राग से छोटे ही ये शोभा पाते हैं। कविता का समापन कृषकों द्वारा उसे बुलाए जाने से होता है। जीर्ण बाहों है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर। हे विप्लव के वीर बादल को जीवन के अनेक आयामों से जोड़कर क्रांतिकारी बदलाव की ओर उन्मुख किया गया है। पंत के केवल सौंदर्य बोधात्मक बादल से यह कितना भिन्न है। इसके अतिरिक्त इसमें कुछ रहस्यवादी, कुछ प्रगतिशील, कुछ ऋतुचित्र, कुछ श्रृंगारिक कविताएं और कुछ ऐतिहासिक पौराणिक शब्द चित्र हैं। श्रृंगारिक कविताओं में संध्या सुंदरी में मुक्त प्रेम का अकृत्रिम किंतु संयमित चित्रण है। यमुना के प्रति में स्मृतियों का विस्तृत एल्बम है। इसमें प्रणय व्यापार भी है और रास नृत्य भी। मन है जात वही वा यमुना के तीर, सजीव बिंब है छोटे छोटे स्वतंत्र फिर भी समग्रता एक तान बिंब है। गीतिका 1936 में आई थी, निराला का कविता संग्रह है। गीत संबंधी नया प्रयोग है। उनके समय में ही रविंद्र संगीत का प्रचलन हो चुका था। राविंद्रिक संगीत के स्वर विन्यास में पूर्वी पश्चिमी दोनों ही स्वर लिपियों का मेल है। निराला ने भी पश्चिमी संगीत के स्वरों का यथोचित सन्निवेश गीतिका के गीतों में किया है। उस्तादी गीतों की भांति वे रूढ़ राग रागिनियों में नहीं बंधे हैं। उनके स्वर लय ताल अलग हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि इसमें संगीत और काव्य का निरक्षीर मिश्रण हुआ है। गीतिका का प्रथम गीत वरदे वीणा वादिनी वरदे शिक्षित समाज का कंठहार बन चुका है। यह सामान्य मंगल गीत नहीं है, एक राष्ट्रीय गीत है। एक पंक्ति में कहा गया है कि प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र नव भारत में भर दे। तत्कालीन राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में यह नया अमृत मंत्र था। एक दूसरे गीत में वह दूसरा वर मांगता है, मेरी अखिल पुरातन प्रीता हर दो। भारत वंदना का एक व्यापक सांस्कृतिक गीत भारतीय जय विजय करे, इसी में है। नारी सौंदर्य का एक बेजोड़ चित्र है। ज्योति की तन्वी तड़ित द्युति ने क्षमा मांगी, तड़ित द्युति ने क्षमा मांगी। श्रृंगार पर कई गीत हैं। सबसे प्रभावशाली वह गीत है जिसमें होली का रूपक बांधा गया है। इसके काव्य सौंदर्य में मित कथन और सांकेतिकता का अद्भुत योग है। कंज छवि मंजू मंजू हंस बोली में घनानंद याद आते हैं। हंसी हंसी बोलने में छवि फूलन की बरखा उर ऊपरी आती है। खुले पलक मूंद गए पलक दल जैसे अनुभव तारा संयोग सुख का मादक वर्णन किया गया है। यदि श्रम सुख की हद होली स्वशब्द वाक्य न होता तो इसकी चुस्ती और बढ़ जाती। निम्न वर्ग और ऋतुएं यहाँ भी स्मरण किए गए हैं। समझ गए? ये है निराला का संसार।